गाइस आज हम लेके आया है LG फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन कैसे ड्राई करता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, पावर ऑन करना है। उसके बाद आपको स्पिन पे एक बार टच करना है, उसके बाद स्टार्ट बटन प्रेस करना है। और ये 9.5 किलो केजी का है।